तो हेलो गाइस, तो मैं हो गई हूँ आज बीमार और मुझे हो रखा है कोल्ड एंड कफ। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं एक सूप बनाऊँ अपने लिए, क्योंकि मुझे खाने का कुछ भी मन नहीं है। तो मैंने सोचा मैं सूप ही बनाती हूँ अपने लिए। तो चलो आपके साथ मिलके मैं बना रही हूँ सूप। तो गाइस मैंने लिया है यहाँ पे थोड़ा सा चिकन एंड थोड़ा सा वेज, कैप्सिकम, गाजर, प्याज और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक। तो मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। थोड़ी देर इसको होने देते हैं हम बॉईल। मैंने अभी चिकन को रख दिया है बॉईल करने, तो अभी थोड़ा इसको 10-20 मिनट तक हम इसको बॉईल करेंगे। उसके बाद हम गरम गरम इसको खाएंगे। और ये मेरी खुद की रेसिपी है, ये कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो आप भी कभी आपको कोल्ड हो तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। तो मैं सूप में डालूंगी थोड़ा सा पालक। तो गाइस यहाँ है धनिया, मैं इसको भी थोड़ा सा चॉप कर लेती हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पे पालक रखा हुआ है और यहाँ पे रखा हुआ है धनिया। तो अभी जैसे मेरा चिकन सूप बॉइल होगा तो मैं उसको ऊपर से डाल दूँगी। अभी पहले पालक फिर धनिया। तो गाइस मैंने अब मैं डाल रही हूँ इसमें पालक और थोड़े इसको 5 मिनट्स तक मैं इसको थोड़ा बॉईल कर लूँगी। धनिया बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे सूप हो गया है रेडी। नाउ मैं कर रही हूँ इसको सर्व। तो यहाँ पे सूप हो गया है रेडी। तो मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ सूप कैसा है। इट्स सो डिलीशियस। आपको भी कभी कोल्ड हो तो ये सूप जरूर ट्राई करें। इट्स गुड फॉर हेल्थ, नो ऑयल, जस्ट बॉइल्ड। and please do subscribe my channel